तो हार्ट शेप बनाते और आगे बर्ड्स खाते। तो मैं भी ट्राई करना चाह रही हूँ, देखते हैं हार्ट बनता है। रुक जा मम्मी, रुक जा थोड़ी देर, थोड़ा रुक जा, थोड़ा हाँ थोड़ा। और अच्छे से डालना। अब मेरा एक्साइटेड ख़त्म हो जाता, आप रुक जा। मैं ये अभी फ़िलहाल यहाँ पे पब्लिक रहने से फेल्ड हो गया मेरा ये ट्रिक, जो मैं वीडियोस में देखती थी। मैं मॉर्निंग आके ये ट्राई करूँगी, ज़्यादा पब्लिक नहीं रहेगी तब। देखते हैं ये बर्ड्स खाते हैं कि नहीं और हार्ट बनता है कि नहीं।